خاتون یانگ مرید ہے وہ ہندوستان ہنو پاکستانی لیڈ بسے پاکستانی نمائندہ بسے تفاق میں سن شاکتی اور امریکہ سعودی عرب دنیا ایک کھول پی دوسرے نام تو اسے دس مہنہ سن دس مہنہ ہنو چھوڑ بات میں پورس کر دو پاکستان ہنو باجی چیتے شخ ہو بات باجی چیتے عدالت بس اب سیاست ہوں سے کم کم پندرہ بیس سال ہوں سونا وانا دیکھنا سمجھو سنگا پتا بس دیکھو منا نتیک کرگیل دراز زانسکار نہیں سن مرید ہے وہ گوانا تو سے ہنسنا بس حیثیت تھی گوانا نہ سی موری قابلیت ورنو خیر موری زبانی ایران موزن کو گوانا نہ سی موری دی قابلیت تو دی صلاحیت تو جو کی نتی چھوڑ بتا نیود نا نتی ایک رو نتی آن بسی موری سی سان غیر حد بس نا جی تو بخاتون بی نفس قدم بی درون نا دیو نیک حس کل بنا ران سی نا بزن انشاءاللہ نتی ان دران سا امید سن سی نتی خاتون بنا نسان بی تلے یہ چیز پر قابلیت یاد پر منظر بس بس ترنا لیکن تب لیکن خوشی سو گوانا درین نا گاری سا مگا باجی ہی تنا موری صلاحیت گن موری قابلیت گن کھوڑا نا تی انا ری سا آن بسنگ گن لا تق بس کرو ملا نا جی بی پیغام بس کرو ملا یا تنجو گوانا یہ ری حق بسی انا ری آن بسنگ گن لا جیسے کی یہاں لا ہندوستانی سن سے بمین می پاکستانی سن سے بمین چاہتا یہاں پاکستانی ننگے دعوی بیت یہاں نئے دانسکار میں سکھ میں جو وہ یہاں یہ قوم کو لے یہاں چیز وہاں سرم نمو یہ حالت دلی ورنہ چیز وقتاً وقتاً ٹھیک مل یہاں جن لے جواب سامنے بسم اللہ الرحمن الرحیم چھو پتہ دلوں گا یالا کانیلا پاکستانی خوش آمدید درست اور مبارک بات یالا پیش بکیاں یہ آتا ہونا یہ فون ہونا اور یہ فیملی جو ڈیوائڈڈ فیملی ہے اس پر دونوں جیسے یہاں ملاقات ہوتی ہے اعلیٰ مبارک اور الحمد للہ جیسے یہاں کافی عرصہ پاکستانی ہوں خصوصاً چھوڑ بٹ فرمل میں آؤں گے دکھ سے یہاں سے واپس چاہتا ہوں والدیو یہاں سے یہ انٹری لین بو اور یہ پیغام بو کرگل لداخ رافتری اتمی مون نا آشنو اور خصوصاً یوت نیا نیو جنریشن یوت لا یہاں سے جی پیغام کو کھیل ہوں گا یری شن مشہور ہے گوانا یہ پیغام کو یوں چوک سنوں گا کرگل لداخ ناسکری بزرگ کن آشنو اور یوت کن السلام علیکم اور ساتھ میں یہ طرف نہ پیغام کو یوں خصوصاً آشنو یہ نتا خدا مند عالم سے نتا ایک اچھے انسان کی صورت میں ہمیں پیدا کیا ہے اور دوسری بات جو ہے خصوصاً آؤں گا اور خواتین کو لا یوں ان کی کہ لیڈرشپ یا مطلب جو بھی صلاحیت ہو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عطا کردہ خدا دار صلاحیت کی روح جس صلاحیت کو اللہ تعالیٰ نے ہر کسی میں دی ہوئی ہے مگر جس صلاحیت کو چھوں ہو اجاگر بھی ہو لوگوں تک پہنچانا یہ ہمت کی بات ہوتی ہے اور اس کے بعد میں ہونا جاؤں تام سے شعور آگاہی ہے تو یہ چیزیں ہونی چاہیے اور اسپیشلی میں نہ فروز رسی ندا اللہ تعالیٰ سے نتا اشرف المخلوقات چندن چکن وہاں نتا لا نتی صلاحیت کن آگے چھو ملا نتا لا یہ چیز ذہن سے رکھنی چاہیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنائے تو ہمیں سب سے پہلے ایک اچھا انسان ہونا ضروری ہوتا ہے اچھے انسان کے پاس آپ ایک پولیٹیشین بھی ہو سکتا ہے آپ ایک ٹیچر بھی ہو سکتا ہے آپ انجینئر بھی ہو سکتا ہے آپ مطلب شعبۂ زندگی کے ہر فیلڈ میں آپ جا سکتے ہیں تو یہ پیغام کو یورپین کی پیار محبت اور چکی کی ایک ہمدردی لطف ضروری اور جہاں تک یہاں سے یہ یوں سے تعریف دے تو میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں میں خیر اس اتنا قابل اور اس مقام پہ نہیں ہوں کہ آپ نے اتنی تعریف کی نہ سنگری زندگی جو ہے ایک خدمت کے وقت کی ہے میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں اور نئی کامیابی کے پیچھے
मेरे बुजुर्गों की दुआ है कि मेरे बुजुर्ग हस्तियाँ हैं, ऐसी हस्तियाँ हैं और ऐसे गरीब लोगों की दुआएं हैं, शायद ये दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे कामयाबी की तरफ लेके जा रहे हैं। तो और इंशाल्लाह रहमान जिस तरह याद छियासा दिन हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं छियासा दिन हूँ, 10 साल मैंने सियासत की है। दो पुदून ही बचपन पूरा एक सोशल वर्क की हैसियत वर्कर की हैसियत रहना थी, पूरा गिलगित बल्तिस्तान और स्पेशली बल्तिस्तान और गांछे खपली नुमा चला देते। और मैं उस बाप को मैं खराज तहसीन और खराज अकीदत पेश करती हूँ। मैं वास्तव में इन पा और 48 ही हूँ, पाकिस्तानी खिदमत से 48 ही हूँ या वो 48 या वो और सुना बलिस्तान है नौ सटल हो तो मंगा शर्गो तब तक घराना लंगे ताल्लुक तो गदार तो मिसा में गुस्तिन की आया ना शर्गो ना शर्गो ना शायद ना भी थम्बा लगा भी उसे आहा ना लगा मियां जरे जिस वर्ष उम्मीद को गुस्तिन सोने के जमचा लेके कोई पैदा नहीं होता, सुरखाब के पर किसी को लगे नहीं होते। अपनी तकदीर अल्लाह ताला ने भी कहा कि किस्मत में ढूंढा, किस्मत को ढूंढना और किस्मत को आगे लेके जाना इंसान के अपने हाथ में है। तो हर किसी को यही क्या सोचना चाहिए कि गरीब होना एक मुझे फख्र है कि मैं एक गरीब घराने में पैदा हुई। मेरा बाप एक मुहाजिर था, एक सिपाही था और मैं एक सिपाही की बेटी हूँ। तो आज मेरे बाप जिंदा होते तो वो खुश होते, मगर इंशाल्लाह मेरे बाप की रूह जो है वो खुश होंगे कि उनकी भी एक बेटी जो है इस वक्त पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी वो कर रही है, पूरे बल्कि कौम की वो नुमाइंदगी कर रही है। तो मुझे फख्र है अपने बाप में, मुझे फख्र है अपने कौम में कि अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी उलमाए कराम की तरफ से, यूथ की तरफ से, पब्लिक की तरफ से, खवातीन की तरफ लाना पजराई हासिल हुई। अल्हम्दुलिल्लाह एक इज्जत है बाजी के नाम से। तो मैं फिर नेशन में सिलेंट करती थी और जी दफ़ा अलहमदिल्ला में हल्का ही सिला नेशन सेंटर की थी। और अल्हम्दुलिल्लाह तो मैं यही पैगाम दूँगी कि हमें आगे बढ़ने के लिए अपने आप पर इत्मीनान होना चाहिए, अपने आप में भरोसा होना चाहिए। और ये हमने सोचना है कि हम आगे जाएंगे तो हम एक अच्छी सोच के साथ जाएंगे, बुरे सोच के साथ नहीं। तो इंशाल्लाह हर कामयाबी आपके कदम चुने। सरकारी मुलाजिमत अच्छा जी दोस्तान नाला कोस्टो अमेरिका से लेकर हिंदुस्तान से लेकर पाकिस्तान से लेकर हर जगह का आपने दौरा किया, हर जगह भाग दिया, हर जगह से आपको इनाम एवॉर्ड्स जो सारे आपने देने जमा किए हैं ये मुझे आपका कमरे में जाने के बाद मुझे पता चलते हैं। तो आपने किस किस आपको कि आपको या आपको बाथरूम के जरिए या आपका काम के जरिए दूसरी तीसरा बात कि आप यहाँ पर हर गांव में, हर मोहल्ले में, हर सिटी में, हर फिरके के साथ हो या गांव के लेवल पर जहाँ पे कोई ना कोई तसादुम हो जाते हैं तो फौरन आप वहाँ पहुँच जाते हैं। तो आप ऐसे जितना आप ये जब जो आपने अल्लाह ताला ने जो एबिलिटी दी है तो वो अपने आप में किसी का आपने यानी आपको वालिद साहब पर जुदाई आपको शायद छोटे उम्र में हुई है कि वालिद साहब से तो इतना आपको जो रहनुमाई आप किस जरिए हुई अपना अकल जैसे लू या यहाँ का कोई है था कि जिसे यहाँ पर सब अच्छा थी जिसे यहाँ पर सलाहियत काम अच्छे थी जिसे यहाँ पर हौसला काम अच्छा थी सपोर्ट पूछी खैर सपोर्ट हो सकता है यहाँ की चल ये सारी चीज़ें ना दोनों एक ऐसे अदारे में लगभग एन जी ओ चीन हुआ लग रही थी दो वेतन पते कि मैंने 14 साल हुए मेरी बाहर कर दी था जमात कर गया थी उसका जमात खुशी बाल लगी वाक्सुल तो उस वाक्सुल सोन बाल लगा एक एन जी ओ चिकन बा मतलब कुछ नहीं सुनते नहीं बोले तो एन जी ओ चीन हुआ लग रही थी दो पते एन जी ओ नो लस बियाला मतलब एक ऐसा समझते थे कि खसूस खवातीन मुस्लिम भूसा तो एन जी ओ लस बिया मतलब जिस तरह की खुदमा से खुश पतो को लस बियो
خصوصاً ما بقولنا سبب ده شوفوا وردينا بقولنا نوكري بشوفوا وردينا دو تو إدارو نينو دينو تقريباً 95% بس هاي في إدارة إني دو إنو لاس بيوكا إك أي شيء شخصاً بقى تو بهرا الحمد لله غلا غري جهان تك بچپن غري إتو نتري نيو إنكي ني مطلب عادت شيء دو إنتا كي غا هر چیلنج كا مقابلة کرنا إك दूसरे तौर पे मतलब खुदादार एक थी कि मैं चैलेंज को ज़्यादा वो कबूल करती थी और चैलेंज में कबूल करके वो मैं अल्हम्दुलिल्लाह चुप करके मैं दिखाती थी बचपन से। तो बहरहाल बहुत ही मुखालफत सोच के गला रहे इंडियन लस मगरे करे ठीक है जो लस मगरे करे इसी गला चैलेंज सोच तो दो वाला नीचो बचपन सोच था तो दो इन गला सपोर्ट जहाँ तक है यहाँ से जब करो सपोर्ट मुझे एक अल्लाह की तरफ से मुझे सपोर्ट मिला हिम्मत दी कि मुझे हिम्मत आई कि मैं फिर जाऊँ इनिशिएट ले लूँ और दूसरा मेरी माँ ने मुझे सपोर्ट किया तीसरा मेरे शोहर ने मुझे सपोर्ट किया कि मैंने कहा कि मैं इस एन जी ओ में जाके नौकरी करूँगी तो इन दोनों हस्तियों ने मुझे कहा कि ठीक है क्योंकि मैं बचपन से मेरी आदत मेरे शोहर भी जानते हैं जानते थे और मेरी अम्मी भी तो उसमें उन्होंने ये कहा कि इस जगह पे चले जाके काम करना ख्याल कम से कम चाहे मुश्किल में क्या तो ना थोड़ा सा फितरतन आम एक लड़की होती थी उससे थोड़ा सा डिफरेंट मेरा था क्योंकि मेरी उस डिफरेंट तरबियत में सपोर्ट मेरे वालिद मरहूम का था उन्होंने मुझे क्योंकि मेरे भाई नहीं है तो हम लोग माशाल्लाह से 7 महीने हैं तो ये बुआ थी जो है गला कुछ इस तरह की तरबियत दी थी कि मुझे एक होता है ना जो कि मैं लड़की हूँ तो खौफ चीज होती है मुझे एक डर होता है पता नहीं मेरे साथ क्या होगा ये मुझे करना चाहिए नहीं वो दे तरबियत मुझे बुआ से मिलने मिल रही कि मैं बुआ मुझे मार्केट लेके जाना या मिसाल मैच देखने के लिए जाना मतलब बहुत सी चीज़ें ऐसी थी कि जिससे मेरे अंदर ऐसी कॉन्फिडेंस पैदा हुई कि मैं खेल में भी और बातचीत में भी मैं अपने आप को एक मतलब लीडर वृत्ति में करती थी जो भी करती हूँ ये मेरे मेरे पूरी फैमिली को पता है ये चीज़ें ठीक है जी। तो जो भी काम होता था मुझसे लिए मिसाल बाजार का सौदा लाना हो गया या मिसाल कोई टफ काम होता था तो जो नाला थी फैमिली मेम्बर थे मुझे वो करते थे इवन यहाँ तक कि मेरे अशिम सामाश वक्तों में से मुख्तलिफ जगहों नहीं होता अब यो तेरे कुत्ती नान को नहीं था मंगाई नान उठू पोतने कुत्ती सुस्ताल को नहीं वो वाला ना फूफा की तरह भैया वो तो ये मतलब सारी चीज़ें थी कि एक कॉन्फिडेंट बिल्ड हो गई मेरे अंदर फिर मैंने वो जॉब की तो जॉब के बाद फिर मैंने अपना पढ़ाई भी सिलसिला जारी रखा तो इसमें मैंने बोला कि मेरी माँ का मुझे ज़्यादा सपोर्ट मिला फिर उसके बाद जब मैंने अपना स्टडी कंटिन्यू रखा तो मेरे शोहर ने जो है मेरा इशन सपोर्ट है मैं उनके मशहूर हूँ क्या जमाना एक यह दे जो कि महावर की एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है तो मैं कहती हूँ मैं वो औरत हूँ खातून मेरे कामयाबी के पीछे एक मर्द का हाथ है यानी कि मेरा शोहर है खैर अभी भी वो मुझे सपोर्ट करता है हर लिहाज से तो कामयाबी का राज और सपोर्ट। अच्छा जो दो नंबर दो अनुभव यानी दो चीज जो कि यहाँ छोड़ बैठी बस की इनमें यहाँ पर तो दूर यहाँ दोनों सुबीन करना शायद दोनों यहाँ एक दो मतलब 5-7 साल शायद यही क्या मसलू और मैं उम्मीद में अपने बसिस्तान में देखा है नहीं नहीं मतलब अकेला एक हुआ है अकेला पन इतना लेट जो हुआ ना यहाँ आप अपने आप को क्या महसूस करता है कि यहाँ जी मस्जिद यही जगह का पूरा खातून मन होता बड़ा खुश हो गया अपने अपने में कोई मोहब्बत यहाँ का मसल हमारे कहाँ पर मिलू मैं न क्या हूँ अमीना बाजी अकाउंट जो बिल्कुल देखें यहाँ से ओ हमें दिया तो
देखे मियो में तो बात की है कि सो मियो में रहे नहीं बहुत से दिपुदुनु सा 20-35 साल तक मुख्तलिफ सती लीडर को सियासत दिस ठीक है ना जो और दूसरा था मुख्तलिफ लीडर को ओ मिजवा हम उनको तो रोक नहीं सकते आएंगे एक होता है सियासत होती है एक खिदमत होती है उनका कि खैर पॉलिटिशियंस तो नहीं लगे सियासतदान तो नहीं लगे मगर खैर ये डिजाइनेशन पो या ये उहदो सियासतदान मगर ये फितरत पो ये लस पो जो उनका इवेंजर पो मैं कभी सियासत समझना मगर ठीक है मैं जो खिदमत समझना जो बुद्धू संगा चाहता है वो बुद्धू संगा जिस किंगा एंजॉय चिंगा करे तो नीला तो वहाँ इंपा खावातीन कुले ट्रेनिंग मिलना खावातीन कुले नाजों अवेयरनेस जो मो खावातीन कुले तनलीन जो यानी कि ज्यादा बोला गति जो सुखा गति यूं पुशा को देखा ना क्यों संगा गति मिल कहाँ सा शहर को ठीक है जे क्या जो जो नरे इनकम को गति चल में पे हो जाए तो गति ज्यादा बढ़ेगी जब तक नता गति कामी का सस्टेंस हो सके पर मैं आगे तरक्की दे वाला आ तो उनके होते फूं बाहरी लस मेहनत मजदूरी दे दिया कारोबार दे दिया नौकरी दे दिया रोजगार सिलसिले में मुल्क से बाहर गार हुआ वाला खवातीन को ना कि अशुभ नाम को नहीं देते क्या उन्हें खेती बाड़ी हो गया बागवानी हो गया मुर्गबानी हो गया ये चीज जो चीज है वो ये ऐसे मतलब इनकम के बढ़ाए है कि इनसे हम हमारे अति अशुभ होते इनकम पैदा नहीं ठीक है जी तो जहाँ तक ताल्लुक यहाँ से आशीष की मिसाल मिले इसी तरह ना गाड़ी का एक आइडियल चीज होगा जब मैं सुनते पाऊंगा बल्दी चित पाऊंगा ये नवाल खैर जब हमारा कैसे चीन दे वो जान दे वो तो फिर नवाल इतना पता नहीं था मगर यहाँ से भी करो यकीन एक खातून होने के नाते हैं बेनजीर मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो अदालत तस्वीर को नहीं पहुँचो या जो हमारा रेडियो पर रेडियो वो प्रोग्राम को नहीं पहुँचो वो मना ना से स्पेशली एक आइडिया आइडियल जो ख्यालात में नहीं होता है ना आइडियल जो बनाते थे तो उसको मैं अपना आइडियल बनाती थी ठीक है नहीं तो आप इसी से अंदाजा करें कि मेरे बचपन में मेरे एक ऐसे पॉलिटिशियन खातून को एक अपना आइडियल बनाया तो इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह अभी मुख्तलिफ जगहों का नाम खां सुकून सुन लूँ या मोहल्लों ने लूँ गली कोचों ने लू सो गए बोन सू बल्दी सी होते थूक से दोन लगा से चुपीता सबक जिनमें दोना सबक विभिन्न जरूरत क्या मतलब बहुत से मतलब जो ऐसे हैं जहाँ पे बोन सुकून सुकुली मामले सुन जब से मैं पॉलिटिक्स में आई हूँ ठीक है जी खो मतलब सिर्फ दो तीन लड़कियाँ ऐसे हैं मैं ना खुद जब इंद्र मुझ से आओ ना सुकुलीन तो दे रहे को सुकुलीन तो दे आओ मुझे इस पिदा ना स्पेशल इस उस तो चेक ना क्या तो कोई बनी ना मैं सबाव दे रही सबाव दे रहना ना आमिन अंसारी था मैं तो मतलब ये मकसद तो दे इनकी मैं एक आइडियल बन जाऊँ ठीक है जी जिस तरह याद इसकी खातिर ना हौसला इसी तरह हौसला मिलेगा कि ताकि जरूरी मैं कि ना हमेशा के लिए ही सियासत में करूँ दूसरा आएगा तीसरा आएगा मगर वो एक आइडियल तरीके से आए और ऐसा काम करें कि लोग उसको मरे तो भी याद रखें उसके काम उसकी लीडरशिप मिसाल दें मतलब जिस तरीके से मिसाल देते हैं खैर सियासत सियासतदान तो हर कोई होता है सियासत हर कोई करता है मगर साथ में ये है कि आप ऐसा काम करें ठीक है कि आपको लोग को याद रखें मरने के बाद भी ठीक है ना मिसालें दें कि बाजी ने ये किया है या फलां ने ये किया है अच्छा जो दूसरा यहाँ 8-9-10 महीने से मैं यहाँ पर हूँ तो मैं आपके सामने भी यही कहते हैं और पीछे भी मैंने कहते आए हैं बहुत सालों के साथ मेरे सवाल हुआ मैंने वो आप तक पाकिस्तान में मैंने एक लीडर देखा तो मैंने अमीन अंसारी को देखा तो मैंने बोला इतनी क्या खूबी है लोग पूछने लगा मैंने ये देखा पिंडी में जब मेरे साथ पहले मुलाकात हुई तो बैठे बैठे आल पाकिस्तान के हर वजारत के साथ बरह रास्त बात कर रहे थे उनका नंबर थे एक पाकिस्तानी खवातीन पूरा एक पाकिस्तानी खवातीन क्या एक पाकिस्तानी एक पुराना सियासतदान को भी वो सलाहियत नहीं है कि पाकिस्तान के सारे वजीर का नंबर रखे और उनके साथ बरह रास्त
फोन से बात करें और उनका ऑर्डर दीजिए हमारे ये होना चाहिए। तो इसी हिसाब से हमने देखा है जो हर गांव में जो आपने तरक्की की है, हर गांव में आपने जो कामयाबी दी है, हर गांव की तो मैं बात दूर जैसे फंड की जो मैं हम बात करते हैं, तो आपने अस्पताल बनाया छोटी सी महीनों में और कोई कई लाखों का जैसे आपका अकूल बन रही हैं, तो मतलब इतना आप जो फंडिंग जो बाहर से लाते हैं चाहे एनजीओ के जरिए लाए चाहे सरकार से लाए चाहे जैसे ही लाए, तो आपको वो भी आपका कामयाबी का इतरार वो है। तो इन चीज़ों में क्या आपका मतलब किस हर जगह कामयाब रहते हैं, किस हर लोग कामयाब रहते हैं और किस हर वे से आप बच के रहते हैं, किस चीज़ों से बच के रहने से आप कामयाब हुआ नहीं, किन किस लफ्ज़ से आपको किन चीज़ों से शुरू ने यहाँ कामयाब हूँ या गा गलत मबाना यहाँ कामयाब हूँ। दीदी निर्दय कि बहरहाल ये आपका बड़ापन है कि आप मुझे निर्दय मान के मेरी तारीफ कर रहे हैं। खैर आप मेरे भाई हैं। एक तो ये कि मैंने पहले भी आपसे जिक्र की, मैं एक बिल्कुल ही ऐसे घराने से मेरी ग्रोथ हुई है। ग्रास एक होता है आप मतलब एक होता है आप किचन से उठ के आप किसी सियासी फैमिली में चले जाए या इस तरह की चीज़ें होती हैं। मैं ग्रास रूट आई यानी कि सेल्फ मेड, हमने अपने आप को बनाया है, ठीक है ना जी, ना हमने पॉलिश की है, ठीक है, ना हम मतलब एक आर्टिफिशियल होता है वो चीज़ें हैं, क्योंकि हमने खुद अपने आप को बनाया है। जिस तरह भी आप देख रहे हैं हम अपना काम खुद करते हैं, ठीक है जी। और अब सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह आपने कहा कि खैर ये प्रोजेक्ट होना, ये चीज़ें लाना ले जाना, ये एक प्रोसेस है, गवर्नमेंट का एक हिस्सा होता है, इन चीज़ों में मिल जाता है। और जहाँ तक आपकी नेटवर्किंग की जो आपने बात की, तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर मैं अभी 3 दफ़ा इंडिया गई हूँ, अमेरिका गई हूँ, बांग्लादेश गई हूँ, सूर्या गई हूँ, ईरान इराक, ईरान और इराक में कोई 4 दफ़ा मैं गई हूँ मुस्लिम कॉन्फ्रेंसेस के हवाले से सरकारी तौर पे। तो दी चीज़ कुंदो एनजीओ की सबसे पहले आपका इखलाक अच्छा होना चाहिए, ठीक है जी, कि अगर आप कामयाबी के सीने चढ़ने हैं तो आपका इखलाक सबसे अच्छा होना चाहिए। अति बढ़ती मिसाल चीज जो अगर जंदिंग खराब में न रहे खेन हूँ खराब में था, ठीक है मैं जो देखिए इंसान की देखिए एक चीज़ आप जब लिखते हैं तो वो मिट सकता है, जब आप बोलते हैं तो वापस आप उसको हजम नहीं कर सकते। तो हम भी इंसान होते हैं, हमसे भी गलतियाँ होती हैं। सबसे बड़ी बात यह कि आपको अपने गलती का एहसास होना चाहिए। तो मैं यही कहूँगी कि जहाँ तक पूरे गिलगित बल्तिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ने काम किया है और खसूसा अभी गांछे की बात ही है, बल्तिस्तान की बात है, ये तो मेरा अपना एरिया है, मेरा अपना इलाका है, ना जब इनकी नी या मतलब ज़िंदगी इनू बहुत कम हुआ है, ये सारी चीज़ें इससे ज़्यादा होनी चाहिए थी। क्या जब ना यहाँ बताए जब कोई काम करते हैं तो उसकी मुखालफत ज़्यादा बढ़ती है। और आपने कहा कि कामयाबी के जो हैं, तो मैं ये कहूँगी कि जिस इंसान की मुखालफत ज़्यादा होती है वो ज़्यादा अच्छा काम करता है, ठीक है जी। तो यही मिसालें कुछ मेरे साथ भी हैं। तो जितने लोग मुझे क्रश करने की कोशिश करते हैं उतना मैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से अच्छा काम करती हूँ, ठीक है जी। और आपने दयान की किस तरह से मतलब अपने आप को बचाया, करप्शन से मैंने अपने आप को बचाया, ठीक है, झूठ से मैंने अपने आप को बचाया, अच्छा 2 नंबरी काम से मैंने अपने आप को बचाया, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने किसी को धोखा नहीं दिया है, ठीक है, ये क्योंकि मेरे खैर पाकिस्तान की मुख्य चैनल पर भी मेरे इंटरव्यूज हुए हैं, इसमें मैंने ये बात की है। और मैं चैलेंज करती हूँ कि कोई मेरा करप्शन दिखाए या कोई मेरा झूठ निकाले या बोले कि इस बंदे के साथ मैंने ये धोखा किया है, ठीक है नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह यही चीज़ें हैं कि लोग अगर मुझे पत्थरों में भी आपने देखा होगा बाजी के नाम, लोगों के दिलों में भी देखा होगा आपने बाजी के नाम, जबान में भी आपने देखा होगा बाजी के नाम। तो ये सारी चीज़ें हैं कि मैं इन चीज़ों से मुझे
खौफ आता है कि मुझे अल्लाह से डर लगता है कि अगर ये शायद चीज़ें मैं करूँ तो आज मेरा नाम भी उन सियासतदानों के साथ होता है जो आप अभी देख रहे हैं, उनका नाम लेना तक लोग पसंद नहीं करते। अच्छा जो देना यहाँ जो उन्होंने लेख सुना यही मतलब यहाँ नेपाल से सुन बांग्लादेश से सुन पाकिस्तान इंडिया से सुन तीन बार नेपाल से सुन जी छाने छा पता यहाँ लेख सुनो खुशगुआ मैं जगह की थोड़ा कि मेरी जिंदगी का पहला मतलब ये कारनामा की सौ बच्चा तू की जगह पर हुआ गा के सौ और जिंदगी में यहाँ एक जबरदस्त अवार्ड आपने बहुत सारे अवार्ड लिए है तो गा देश में थोक दू गा जगह में थोक यही इसका ये आखिरी सवाल है। खैर जी मैं हर मुल्क भी अपनी एक नोयत थी चार मतलब है मैं एक मशीन के साथ गई थी अमेरिका भी मैं अपने एक मिशन में गई थी। अच्छा बाकी ममालिक के लिए था एन जी ए था एक मिशन के साथ में गई थी तो दिव्य नूंगा ना मतलब हर एक एरिया की अपनी एक नोयत थी। इस्लामी ममालिक को नहीं मतलब ये मुझे खुशी हुई जब मैं सऊदीया गई अल्लाह ने मुझे उम्र की सादत बख्शी और ईरान इराक सौ पौधा मुझे अल्हम्दुलिल्लाह ज़ियारत मुझे नसीब हुआ तो ये नसीबों वालों के लिए है। और अमेरिका महसूस हुआ ना अमरीकी ने मुझे डेवलपमेंट के हवाले से मुझे एक वो मिला खसूसा उनसे भी सतारा डैम हो गया ज्यामल बादशाह डैम दो हवाले के ना एक नुमाइंदगी करने का मुझे मौका मिला। और जहाँ तक इंडिया मैं ये कहूँगी कि मेरा एक मेमोरी नू एक यादगार ट्रिप जो मुझे रहा वो इसलिए कि जिस तरह यहाँ से रही सवाल की वजह से कि मुफ्ती वजीर पुनर से ताल्लुक तो मैं अभी ये कहते हुए मुझे अल्हम्दुलिल्लाह फ़ख्र महसूस है कि अगर मैं अमेरिका में भी मेरे अच्छे ताल्लुक मुख्तलिफ पॉलिटिशंस काफ़ी मतलब लोगों के साथ जिसी तरह इंडिया से अल्हम्दुलिल्लाह अगर वो हो तो मेरे अच्छे लोगों के साथ मेरे अब भी ताल्लुक हैं तो इन ये ट्रिप वीनू मुझे बड़ा अच्छा रहा। दो वीनू चार्ज बनंगा से भरपूर तरीके से मिली बल्तिस्तान यहाँ की नुमाइंदगी दे और स्पेशली बल्तिस्तान यहाँ की नुमाइंदगी दे ठीक है ना जो जी वीनूंगा ना मतलब काफ़ी एक खुशी महसूस हुई और अपने आप को मतलब हल्का मैंने महसूस किया वो इसलिए कि क्या जो मनंगा यहाँ सा मुहाजिरीन और यहाँ पे जो डिवाइडेड फैमिलीज का जो है वो आपने देखा आप खुद इस 40 साल के बाद आप एक अपनी फैमिली से मिल चुके हैं तो वो दर्द आप भी महसूस कर रहे हैं। तो मुझे खुशी इसलिए हुई कि जब मेरा इंडिया का वीज़ा लगा मैं वजह वहाँ पहुँची तो क्योंकि मेरे बाप को वीज़ा नहीं मिला था कि मेरे बाप इस आस में और इस उसमें रहा कि काश मैं वहाँ पहुँच जाता इसी आस में उनकी वो वफात पा गए तो उस वक्त मेरे वालिद साहब कहते थे कि ना ये मुखिल बदलेगा तो मुझे एक वो खुशी थी कि चलो मेरे वालिद नहीं पहुँचे तो मैं पहुँची हूँ यहाँ पर। फिर वहाँ जाके जो मैंने भरपूर तरीके से जो नुमाइंदगी की वो यहाँ पर डिवाइडेड फैमिलीज को मिलाने के लिए ठीक है ना जो चार दर बना रहे यहाँ से अगर आज़ाद जम्मू कश्मीर लगा कस्मा कंपेयर टू गिलगित बल्तिस्तान स्पेशली बल्तिस्तान तो तर्ज कर दो इसकी वहाँ पे आप देखिए तकरीबन 7 रूट में से 5 रूट खुले हुए हैं इस वक्त ठीक है नहीं है एक तो वाघा बॉर्डर के थ्रू है बाकी एजीके के जितने भी मतलब रूट्स है 4 रूट्स और भी है केएल साइड पे आगे पीछे तो जो है कि वो एक तो आसानी के साथ तजारत कर रहे हैं इकोनॉमिक उनका वो ग्रोथ बढ़ रहा है दूसरा जो है इनकी डिवाइडेड फैमिलीज जो है वो आपस में मिल रहे हैं जबकि गिलगित बल्तिस्तान खुसूसन लद्दाख ले और करगिल हो ठीक है ना जी वो थोड़े से उस पर हैं डिस्टेंस पे हैं जो लंगा से असम्बली था कराता था उनके पास जिसके और जम्मू इन कॉन्फ्रेंस हो गई श्रीनगर इन कॉन्फ्रेंस हो गई ठीक है जी और एक दिल्ली में कॉन्फ्रेंस हुई दी कॉन्फ्रेंस संकुन अलहमदिल्ला वहाँ से भरपूर तरह की नुमाइंदगी स्पेशली दी लम को छोड़ दी हवाले का और गवर्नमेंट से करारदा सा पास दिखती लाई डायलाग सा सोची वो अलग दी ट्रिप पिनू मुझे एक खुशी हुई कि मैं
कम से कम अपने लोगों की मैं नुमाइंदगी कर रही हूँ। चाहे जो ना हर किसी के पास की बात नहीं है, ऐसे डेलीगेशन में हो